अपने को एक दिन देख के क्यों रो पड़ी, बोलती तेरे हाल देख, तेरे गंदे बाल देख, और अंदर जा रहे गाल देख, और काले हो रहे होठ देख, क्यों तू ऐसा हो रहा देख, टैटूज तेरे हाथ पे है, चलते अपने जात में रिश्तेदारों की बात में, फिर मेरे लोगों साथ में आने वाला ऊपर मेरे साथ में, मेरे अमल मेरे साथ में, मेरे जात में वो सब नहीं चलता जो हिप हॉप में चलता, फिर पन मैं करता अमीर लोग के बाथरूम कितना उतना मेरा घर था, वो छोटा सा घर था, मैं रिक्शा में सोता, हटाई की बात नहीं, मैं खुद को देख के रोता, मैंने बोल डाला जो था मैं फील कर सकता, गरीब नहीं ले सकता टिकट मेरे शो का, इसलिए टिकट पे